الصلاة والسلام على صفة خلقه محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آج کا ہمارا مذاکرہ اور سبق ہجرت کا پانچواں سال حصہ نمبر دو. ہجرت کے پانچویں سال کا ایک نمایاں واقعہ غزوہ خندق بھی ہے. یہ ہمارا یہ پانچواں سال, پھر دسویں سال تک یہ پچھلا جو تیسرا سال ہے, تیسرے سال سے لے کر دسویں سال تک کے اسباب جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملے جلے ہیں. یعنی جو واقعات ہوئے ہیں, جو غزوات ہوئے ہیں یا سریات ہوئے ہیں, سرایا ہوئے ہیں, وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملے جلے ہیں. غزوہ خندق جو ہوا اس کا سبب بنو قریظہ بنے, کیونکہ بنو نظیر بنے. بنو نظیر یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چٹان کے نیچے بٹھایا اور اوپر سے ڈھانے کی اور گھنونے یہ سازش کی, اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ فرمائی اور ان کو جلا وطن کیا, خیبر چلے گئے. جب وہ خیبر میں رکے تو خیبر میں وہی میری بات کہ یہودیت انہوں نے پھیلانا شروع کر دی. اب وہاں سے ان کے جو بڑے بڑے رؤساء تھے, سلام بن مشکم تھا, ابن الحقیق تھے, اور حی بن اختب, کنانہ بن الربیع, یہ بڑے سردار تینوں چاروں مکہ المکرمہ میں پہنچے اور قریشیوں کو یہ کہا کہ اگر ہم آپ کا ساتھ دیں تو آپ ساتھ چلو گے, ہم سبھی مل کر ان کے اوپر حملہ کرتے. اور ایسے ہی ساتھ میں بنو غطفان, بنو غطفان یہ خیبر میں ایک بہت بڑا قبیلہ تھا, جنگجو قبیلہ تھا, ان کی تعداد بھی بہت تھی, اس قبیلے کو بھی ساتھ میں ملا دیا. اور ان کی برانچز یہ تھی چھوٹی چھوٹی, بنو اسد تھے اور دوسرے قبائل تھے, ان کو بھی ساتھ ملا دیا. تو ان کا یہ تقریباً 10,000 کا مجمع اور 10,000 جنگجو انہوں نے یوں جمع کر لیے اور یہ کہا کہ ہم ایک ساتھ حلہ بولیں گے اور ایک ساتھ حملہ کریں گے مدینۃ المنورہ پہ اور ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے, نیست و نابود کر دیں گے. اب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خطرناک خبر پہنچی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو جمع فرمایا, فرمایا کہ اب ان سے نمٹنے کے لیے کیا کیا جائے, یہ لوگ آنے کو تیار ہیں. تو اصحاب بیٹھے تھے, سلمان فارسی, کیونکہ یہ فارس کے تھے, عجمی ہیں, عرب نہیں ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم اگر ایسا کر لیں کہ مدینۃ المنورہ کے جو باہر کے راستے ہیں اس میں خندق کھود دیں, تو خندق اتنی بڑی کھودی جائے کہ جس میں لشکر ان کا نیچے آ جائے, جب نیچے ہے تو اوپر سے ہم بھی وار کر سکتے ہیں اور وہ نیچے آ بھی نہیں سکے گا اور ان کے گھوڑے نیچے کو پھلانگ بھی نہیں سکیں گے, تو یہ خندق کھود لیتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس بات کو پسند فرمایا اور یہی فرمایا کہ یہ خندق کھودی جائے گی. ہر 10 آدمی کو اوپر 20 فٹ کی یہ وہ ہے خندق ہے, خندق ہے, اور 5 گز تقریباً یہ نیچے کو ہے, 5, اور یہ نیچے کو ہے اور چوڑی بھی 30 کے قریب ہے, تاکہ اوپر سے نیچے کو گھوڑا جو ہے وہ پھلانگ نہ سکے, لشکر نیچے آئے گا تو اوپر سے اس کو مار پڑے گی, اس لیے تو خندق وہ کامیاب ہوگی. خندق کھود رہے ہیں اور کھود کون رہے ہیں, انہوں نے میرے خیال میں 4 میل کے قریب ہے, اب مجھے یاد نہیں رہا اس کے میں لکھنا تھا, میلوں میں خندق ہے, اور انہوں نے 1 مہینے کی قلیل مدت میں بھوکے پیاسے لوگوں نے کھودی, بھوکے پیاسے لوگوں نے کھودی. یعنی آج کے ٹیکنالوجی والے دور میں بھی اپنی کرینوں کے ساتھ بھی اتنے تھوڑے عرصے میں اتنی بڑی خندق کھولنا جو ہے وہ محال اور مشکل ہے. انہوں نے کھودی. اور پھر یہ ہے کہ قرآن عزیز نے اس کو بیان بھی فرمایا اور بہت سارے واقعات بھی اس کے بیچ میں بہت سارے آئے. ایک چٹان ایسی آئی کہ جس کے اوپر اصحاب ٹوٹ گئے کہ ٹوٹ ہی نہیں رہی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف فرما ہوتے ہیں, اوپر سے یوں کلہاڑا نیچے کو مارتے ہیں اور ہتھوڑا مارتے ہیں, اس کو چاک چاک کر دیتے, اور 3 آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وار فرمائے,
तीनों वारों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीन बड़ी बड़ी सल्तनतें दिखाई गईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोम भी फतह हो गया, फारस भी फतह हुआ, कैसर व किसरा भी फतह हुआ, फिर मुनाफिकीन ने तालियां बजाईं और कहा कि चट्टान तोड़ी नहीं जा रही, खंदक खोदी नहीं जा रही, पेट पे पत्थर बंधे हुए हैं और बातें इनकी फारस और रोम और कैसर व कसरियत को ख़त्म करने की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके के ऊपर पत्थर बांधा। जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भूख और निढालापन पसंद नहीं आया और उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ और आए आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भूख को अपनी बीवी के सामने रखा कि मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत भूख में हैं, प्यास में हैं, निढाल में हैं और आप कुछ बनाएं। कहा कि एक साथ जौ है, खा उसको पीस लो। एक बकरी का बच्चा उन्होंने ज़बह किया और उसका सालन बना लिया। अब बीवी ने यह कहा कि देखियो कि जाना है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और उनको जाके कहना है कि अपने चंद करीब वाले जो असहाब हैं उनको चार पांच को साथ ले जाएं और चुप करके आके खाना खा के चले जाएं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भाई सारे आ जाओ, भाई सारे आ जाओ, जाबिर ने दावत की है सबकी। यार रसूलुल्लाह करने की गल सुनो, जाबिर ने दावत की है। अब वो परेशान कि मैं समझा चुका हुआ हूँ कि तीन से चार, उस वक़्त जो मौजूद थे वो हज़ार लोग थे, वैसे 3000 लोग काम कर रहे थे, 3000 लोग काम कर रहे थे जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करीब में एक शिफ्ट ही होगी जो काम कर रहे थे। फरमाया जाबिर ने दावत की है चलो उनके घर में खाना खाने के लिए, लेकिन असहाब इशारे समझते थे, दोबारा इसरार नहीं किया, यार सल्लम मेरा मतलब ये, वो तो वैसे ही मैंने अपनी तरफ से वो कान में बात सुनने कहा है, असहाब नहीं पूछते थे, समझ जाते थे कि इसके पीछे कुछ हिकमत है, मैंने जो समझाना था समझा दिया, बाकी बात जो है वो खुरेदते और समझाने की कोशिश नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भाई हम आ रहे हैं तो आटा गूंदना भी शुरू नहीं करना और सालन पकाना भी शुरू नहीं करना जब तक मैं ना आ जाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो आटा लाओ, लुआब मुबारक उसमें डाल दिया। फरमाया हंडिया लाओ, उसमें भी लुआब मुबारक जो है ना वो डाल दिया। फरमाया कि हंडिया की जो आग है वो बंद नहीं करनी, हंडिया की जो आग है वो बंद नहीं करनी, और बिस्मिल्लाह पढ़ के कहा कि शुरू करा दो। 1000 लोगों ने खाना खाया, आटा भी वैसा रहा और सालन भी उतना ही बाकी रहा। एक वाक्या और आया, एक छोटी सी बच्ची आई थोड़ी सी खजूरें लेकर। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये क्या है? कहा कि अम्मा ने अब्बा के लिए नाश्ता भेजा है। औरतें अंदर थी, अम्मा ने अब्बा के लिए नाश्ता भेजा है कि ये खजूरें करवा लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जी इसको लाओ, कपड़े पे बिछाया और कहा कि सारे आ जाओ। अब इसमें देखेंगे सारे आ जाओ, 1000 आए हैं या 3000 आए हैं, 1000 आए हैं या 3000 आए हैं। वो एक बंदे का जो नाश्ता था तमाम खंदक वालों ने खाया, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की बरकत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा खंदक में बड़ी हिकमत अमली से काम लिया, जो औरतें थीं उनको किले में बंद किया, उनकी हिफाजत के लिए चंद असहाब को खड़ा किया और चल दिए। अब यह है कि कुरैश मक्का, बनू नज़ीर और गज़वा खैबर के लोग और वो है कबीला गतफान के लोग, बनू असद के लोग, 10000 के लोग ये पहुंच चुके हैं और ये इतना ज़्यादा खौफ था जिस खौफ को कुरान ने भी बयान किया। इज़ जाऊकुम मिन फौकिकुम व मिन असफल मिनकुम व इज़ ज़ागतिल अबसार व बलगतिल कुलूबुल हनाजिर व तगुन्नून बिल्लाहि ज़ुनूना, के उस खौफ की वजह से कलेजे गलों को आना शुरू हुए, इतना ज़्यादा खौफ था कि ये क्या करेंगे, इतना बड़ा लश्कर है। अब जब देखा कि काफरों ने आज अपनी ताकत दिखाई, जितने भी मुनाफिक थे वो खिसकना शुरू हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेना शुरू कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिसने जो भी उज़र पेश किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको छुट्टी दी, अल्लाह पाक ने पकड़ लिया। फरमाया ये तो रहमतुल लिल आलमीन है,
इनके इन्होंने कहा, किसने कहा, मेरी बीवी बच्चे अकेले हैं, किसने क्या कहा, किसने क्या कहा। अल्लाह जल्ला जलालहू ने फरमाया कि ये सब झूठे हैं, इनका कोई उज़र मकबूल नहीं है, ये मुनाफिक हैं। ऊपर से वही से पता चला, पहले जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसका जो भी उज़र सुना उनको छुट्टी देना शुरू कर दी। अच्छा, बनू नज़ीर क्योंकि जलावतन हो चुके थे, यहूदियों का दूसरा कबीला था बनू कुरैज़ा, वहाँ पर ग़ज़वा खंदक के बाद बनू कुरैज़ा की बारी भी आती है। तो बनू कुरैज़ा वालों को खैबर वाले बनू नज़ीर वालों ने ऑफ़र करवाई कि हम ऊपर से हमला कर रहे हैं, अंदर से आप करो तो इनकी छुट्टी करवाते हैं। पहले तो वो नहीं माने, भी हमारा मुआहदा है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं ये मुआहदे की मुआहदे को तोड़ते नहीं हैं, तो आप हमारे मुआहदे और हमें रहने दो। लेकिन उन्होंने उनको मजबूर किया, उन्होंने अहद को तोड़ दिया कि हमारा कोई इनके साथ अहद नहीं है, लिहाजा अंदर से हम पीछे से इनको हमला करेंगे, आगे से वो लोग हमला करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद असहाब को बुलवाया और पूछवाया कि बात सच्ची है, ये भी हिकमत देखें, हिकमत देखें। वैसे तो लोग उस पर नुकात में बात नहीं कर रहा था कि वो नुकात में बात जो है हिकमत देखें, हिकमत तहकीक है। बात खबर पहुँची कि उन्होंने अहद को तोड़ दिया, उन्होंने मुआहदे को पासदारी नहीं रखी, लाज नहीं रखी, उनको पर एतमाद नहीं किया, अपने दो बंदे भेजे जो उनको पूछ के हैं। और उन लईनों ने क्या कहा, उन्होंने कहा भाई कौन सा मोहम्मद अल्लाह यादवल अमान, कौन सा मुआहदा और कौन सी बात, हम नहीं जानते तुम्हें, जाओ जाओ यहाँ से। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खबर पहुँची तो अल्लाह अकबर फरमाया, कोई परवाह नहीं, अल्लाह हमारे साथ है, हम चलेंगे। एक महीने तक मदीनतुल मुनव्वरा का मुहासरा रहा और काफिर लोग आगे बढ़ते रहे, बढ़ने की कोशिश करते रहे, लेकिन आगे बढ़ नहीं सके, ये दिफा करते रहे, एक महीना मुहासरा रहा। एक दिन ऐसा हुआ कि अमर बिन अब्दूद, ये बहुत बड़ा वो था काफिर और मुशरिक था, ग़ज़वा बदर में ज़ख्मी हुआ तो चला गया। ग़ज़वा बदर किस हिजरी में हुआ, दो हिजरी में, कितने में, दो। अब हमारी बात किस में चल रही है, पाँच, दो तीन चार पाँच, चार साल हो गए थे इसने सर को तेल नहीं लगाया, इस वजह से जब तक कि मैं बदर का बदला ना ले लूँ। और उनके नज़दीक ये 1000 के बराबर गिना जाता था, ये वहशी दरिंदा था, ये वहशी दरिंदा था जिसने चार साल तक सर को तेल इस बुनियाद पे नहीं लगाया कि मैंने इनको पर हमला करना है, और कितना वो गंदा और कितना वो वहशी और कितना वो खूंखार होगा। अब क्या हुआ कि इसने जुर्रत की और खंदक को फलांग के आगे आ गया और चिल्ला रहा था, है कोई मेरे सामने आने वाला, है कोई मेरे सामने आगे बढ़ने वाला। तो इधर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किनको भेजा, अली, अली खड़े हो जाओ, अली रज़ी अल्लाहु अन्हु। और इनका एक बहादुरी का और अरबों का बड़े ही अजीब था, अपनी बहादुरी को ऐसे वो रखते थे, जंग हो रही है, आपस में मुकालमा पहले होता था, बातचीत होती थी, ठंडे दिमाग से ठंडे अल्फाज से एक दूसरे को बरंगेख्ता करते थे। अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उनसे पूछा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत थी, कहा कि भाई मुसलमान हो जाओ, कहा हरगिज़ नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, कहा चलो फिर ये है कि चुप करके वापस चले जाओ, कहा मुझे कह रहे हो वापस चले जाओ, नहीं जाऊंगा। तो कहा कि फिर मुझे आपसे लड़ना है, अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाया मुझे आपसे लड़ना है, कहा दुनिया में कोई है जो मुझे भी कहे कि मुझे आपसे लड़ना है, वो तो मैं ही कहता हूँ जिसको कहता हूँ, मैं ही कहता हूँ जिसको कहता हूँ, आज तक मैंने कोई बंदा नहीं देखा जो मुझे कहे कि मुझसे लड़ो, मुझसे जंग करो। तो पूछा भाई हो कौन तुम, इतनी जुरत वाली बातें क्योंकि हौद पहना होता था, हो कौन, कहा मैं अली हूँ, कहा भतीजे चुप करके वापस चले जाओ, मुझे पसंद नहीं है कि मैं छोटे बच्चे का और छोटे पहलवान का खून बहाऊं। अली रज़ी ने फरमाया लेकिन मुझे तो बहुत पसंद है कि मैं तेरा खून बहाऊं। अल्लाह, तो उसने
अच्छा कहा, मुझे यूं कह रहे हो? घोड़े से छलांग लगाई, सबसे पहले घोड़े की उसने टांगे काट दी। कहा मुझे कह रहे हो? अब मैदान में ऐसा डटूंगा कि तुम्हारा कोई भी आगे नहीं आएगा। फरमाया कि चलो ठीक है जी, शुरू हो जाओ। उस लहीन ने एक तलवार इतने ज़ोर से मारी कि अली रज़ी अल्लाहु अन्हु की जो खौद पहना हुआ था, पेशानी के ऊपर निशान भी पड़ गया और खून भी बहने लग गया। और अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने एक तलवार उसके खौद से ऊपर सर के ऊपर यूं वार किया, कमर की आग तक दो टुकड़े करके उसको ठंडा कर दिया। तकबीर की आवाज़ लगाई और फिर वापस आ गए। एक और बिफरा हुआ निकला, नौफल उसका नाम, वो निकला। उसने कहा मेरे साथ मुकाबले में आ जाओ, मैं तुम्हारे साथ लड़ना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तलवार का नाम ज़ुल्फ़िकार भी था। आप सल्लम ने अपनी तलवार दी ज़ुबैर अपने अवाम को, वो बिजली की कड़क के साथ ऊपर उसके ऊपर बिजली की कड़क के साथ बरसे और टूटे, और फौरन नौफल को भी, उनका बहुत बड़ा पहलवान था, उसको भी ख़त्म किया। फिर यह है कि उन लहीनों ने एक दफ़ा कोशिश ये की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैमा मुबारक के ऊपर हमला कर दिया खंदक के मौके पर। और इधर से 200 असहाब ने इतना ज़्यादा दिफा किया, इतना ज़्यादा दिफा किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असर की नमाज़ भी कज़ा हुई और उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु की भी कज़ा हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज के कज़ा होने का उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु को भी गुस्सा था, फरमाया कि अल्लाह जल्ला जलालुहु मलअल्लाहु बुयूतहुम व कुबूरहुम नारन, अल्लाह जल्ला जलालुहु इनके घरों और इनके कब्रों को जहन्नम की आग से भर दें, इन्होंने हमें असर की नमाज पढ़ने से मशगूल कर दिया था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी दुआएं भी इनके लिए फरमाई, अल्लाहुम्मा अहज़िबिल अहज़ाब, अल्लाहुम्मा अहज़िमहुम वज़लज़िलहुम वज़लज़िल अक़दामहुम, या अल्लाह इनके ऊपर ज़लज़ला जारी फरमा और इनको महज़ूम फरमा, इनको शिकस्त दे। हज़रत साद इब्न मुआज़, क्योंकि इसमें तकरीबन जो मुसलमानों को जो वो हुई है शिकस्त की शक्ल, मुसलमानों की जो शहादतें हुई हैं वो तकरीबन 6 के करीब हुई हैं, लेकिन 6 के करीब में साद इब्न मुआद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शुरू के साथी हैं और अंसार के सरदार हैं, उनको जब एक तीर लगा, दूर से तीर मारते थे, वो इस ज़ख़म को ताब ना लाते हुए चंद दिन तक ज़िंदा रहे, फिर शहीद हुए। ये बहुत बड़ा मुसलमानों को नुकसान पहुँचा। बहरहाल ये है कि इधर से दुआएँ चल रही थी, इधर से दुआएं चल रही थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल दुआओं में थे, तो अल्लाह जल्ला जलालहू ने ऐसी आंधी चलाई, तूफ़ान लाया कि एक महीने तक उनका राशन पहले से ख़त्म हो चुका था, उनके खैमे सारे उखड़ चुके थे, आंधी ऐसी थी कि उनकी देगें, उनके बर्तन, उनकी चीज़ें जो सारी उड़ा के ले जा रही थी, खैमों को उखाड़ के ले जा रही थी, और सब जो है वो बौखलाहट का शिकार हुए। अल्लाह जल्ला जलालहू ने ये मदद भी कुरान में ज़िक्र कर, मैं मुसलमानों जब उनका उनकी कैफियत ऐसी तुम्हारे ऊपर टूट पड़ते, हमने ऐसी हवा उनके ऊपर और बारिश जारी की जो हमारी जुनूद अल्लम तरह हुआ, ऐसी फौजें तुम्हारे ऊपर तुम्हारी मदद के लिए हमने भेजी कि वो वहाँ पर रुक ना सके और वहाँ से कैसे भागे। अल्लाह जल्ला जलालहू ने ग़ज़वे खंदक में मुसलमानों को यूँ कामयाबी से सरफराज फरमाया, या अय्युहा लज़ीना आमनु अत्तक़ुल्लाह, या अय्युहा लज़ीना आमनु अत्तक़ुल्लाह, निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ जाअतकुम जुनूदुन फअरसलना अलैहिम रीहा, रीहन आया है, ज़ुबैर साहब सिंगल है तो क्या माना होता है, अजाब वाला, इन्होंने कुरान का डिप्लोमा किया हुआ है इसलिए री खाली लफ्ज़ है तो अजाब वाली हवा होती है, रियाह कुरान अजीम में जहाँ जमा होता है तो वो खुशखबरी होती है, री यहाँ पर आया है कि हमने उनके ऊपर हवा थी और वो हवा अजाब की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। अब यह है कि मौसम इतना ख़राब हुआ, ये सारे के सारे भाग गए, मुसलमानों ने सुकून लिया। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचे, पहुँचने के बाद घर में रहे, अपना सारा जो जंगी आलात से वो सारे उतारे, तो जिब्रील अमीन आ गए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी
कहा कि आपने जंगी जो सामान था वो उतार दिया जी। कहा उतार दिया। कहा कि पीछे सारे फरिश्ते खड़े हैं, उन्होंने अभी तक नहीं उतारा। अल्लाहु अकबर। ये तसलसल देखे मेहनत का, एक महीने का तसलसल, और कितनी खौफनाकी, फरिश्तों ने अभी तक नहीं उतारा। भाया कैसे? कहा बनू कुरैज़ा जो बगल के सांप हैं अंदर बैठे हुए हैं, इनकी तरफ चलें। असहाब को लिया, जी चलें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा पहन के आए कि बनू कुरैज़ा पहले इनका काम तमाम करते हैं, जाके उनको ऑफर किए भाई यहाँ से चलो जाओ या जंग करेंगे। कहा नहीं करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको घेरा डाला, मुहासरा किया, तो इस पर मजबूर हुए कि हमारे साथ कोई मुआहदा कर लो। कहा चलो, ये है कि साद इब्न मुआद जो अंसार के सरदार हैं वो अगर हमें कह देते हैं जो भी फैसला करेंगे वो फैसला हमें मंजूर है। वो आए, बीमार थे, गधे पे सवार होके आए और चला नहीं जा रहा था उनसे। उन्होंने कहा कि भाई ऐसे है कि इनके जितने भी जंगजू हैं, यहूदियों के जितने भी जंगजू हैं, इन तमाम को कत्ल कर दिया, जो ख़वातीन हैं उनकी हिफाजत की जाए, उनको जलावतन कर दिया जाए, और इनका सारा मालो मता और ये चीज़ें जो हैं इनसे ले ली जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साद इब्न मुआद ने वो हुक्म फरमाया जो अल्लाह ने जारी फरमाया। ऐसे ही हुआ और उनको मुकम्मल तौर पर वहाँ से उनका इनखिला हुआ और निकाल दिया गया। मदीनतुल मुनव्वरा बनु नज़ीर और बनु कुरैज़ा से अब साफ हो चुका, इन तमाम यहूदियों को निकाल दिया। हजरत के पाँचवें साल के मुतफर्रिक वाक़ियात कुछ और भी हैं, क्योंकि मुतफर्रिक वाक़ियात और हर वाक़े पे अगर बात और किताब पे काम करते तो बहुत ज़्यादा वो हो जाने थी, तो इसलिए चंद करने के बाद वो मुतफर्रिक वैसे ही बता दिए जाते। इसी साल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बीबी ज़ैनब बिन्त जाह से निकाह फरमाया। इसी साल मुसलमान औरतों पर पर्दा फ़र्ज किया गया। इसी साल हद कसब यानी जिना की तोहमत और लियान और जिहार के अहकाम भी नाजिल हुए, और इसी साल तयम्मुम की आयत नाजिल हुई। इसी साल नमाज खौफ का भी हुक्म नाजिल हुआ। ये पाँच हिजरी के वाक़ियात और चीज़ें आपके सामने आईं। पाँच के बाद कौन सा है? छः। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने तो मेरा मसला ही हल किया, आपने तो बहुत बड़ा मसला। पाँच के बाद छः। छः हिजरी के वाक़ियात में बहुत से वाक़ियात में जो बड़ा वाक़िया आता है वो बैत रिजवान कहते हैं, सुलह हुदैबिया वाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ला जलालहू ने ये जो सुलह हुदैबिया दिया है, जिसको फतहुल मुबीन फरमाया, ये सुलह हुदैबिया बहुत सारी खैरों की चाबियों को और बहुत सारे जो बंद रास्ते से उनको खोलने के लिए अल्लाह जल्ला जलालहू ने अता फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब आई, और अंबिया की ख्वाब सच्ची होती है, कि हम काबा का तवाफ़ कर रही हैं, उमरा कर रही हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई कौन कौन चलेगा उम्रे के लिए, हम उम्रा करने को जा रहे हैं। अल्लाह पाक ने ख्वाब में इशारा फरमा दिया कि मुहल्लिकीन और रुकूसकुम व मुकस्सिरीन, कि आप लोग हलक करवाए हुए होंगे और उसके सरों के बालों का कसर करवाए हुए होंगे। 1400 असहाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार हुए। कहा कि हम उम्रे को तैयार हैं। उम्रे के लिए इन्होंने वो कुर्बानियाँ और वहाँ पर जो ज़बह करने थी वो चीज़ें भी साथ लीं, अपने अहराम भी बांधे और चल दिए। इधर से कुफार को पता चला और उन्होंने कहा कि हम तो इनको नहीं उम्रा करने देंगे, इनका दाखिला ही बंद है मक्का में, इनका दाखिला ही बंद है, हम इनको आने ही नहीं देंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दरमियान में बहुत सारे लोगों ने रोका और कबायल ने कहा तो वो तो जंग के लिए तैयार हैं, और खालिद इब्न वलीद और ये सारे दरमियान में आए भी, उन्होंने कहा हम रोकेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे चलते थे, एक दो मकाम पे गए और फिर काफ़ी कोशिश की। काफ़ी कोशिश के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह हुदैबिया तक पहुंच गए। पानी बहुत कम था और 1400 लोग थे और इतने ज़्यादा ऊँट भी थे और जानवर भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर पड़ाव डाला। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुदैल इब्न वरका हैं ये पहुँचते हैं, कहा कि आप ना जाएँ। कहा कि कुरैश को जंगी चक्की के पार्ट में पीस के रख दिया हुआ है, तो मेरा उनको ये ऑफ़र है, मेरी तरफ से ऑफ़र है कि हम चंद सालों के लिए अपनी सुलह कर लेते हैं कि आपस में जंग नहीं करेंगे। तो कहा वहाँ तक पैगाम पहुँचाते हैं।
बुदैल इब्न वरका वहाँ पर पहुँचे तो कुरैशियों को कहा कि भाई मैं बात करना चाहता हूँ, और उनके जो नौजवान लोग थे उन्होंने कहा नहीं, हम बात सुनना ही नहीं चाहते। और वह बिन मसऊद अस्सकफ़ी वहाँ पर बैठे हुए थे, बूढ़े थे, तो उन्होंने कहा भाई बात तो करने दो उनको, क्या करने आए। तो उन्होंने कहा ऐसे बात है कि आप जंग ख़त्म करें, लड़ाई ख़त्म करें, आपस में चंद अरसे के लिए आप लोग सुलह कर लें। तो वो कहा कि मैं तुम्हारा बाप हूँ, सब ने कहा बाप। मैं तुम्हारा सरदार हूँ, सब ने कहा आप सरदार हैं। कहा फिर मेरी बात मानो, इस बात को मान लो वाकई ऐसी है, और मैं जाता हूँ और जाकर उनसे बात भी करता हूँ। और ये कितने साल के थे? 90 साल। इन्होंने हबशा के दरबार और कैसर व किसरे के दरबार और बड़े बड़े दरबारों तक इनकी रसाई थी, और बहुत सुलझे हुए और बहुत जहाँ दीद गिने जाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आके बातचीत शुरू की। कहा कि ऐसे है कि मोहम्मद, मुझे बताएं कि आज तक अरबों ने कभी अपने कबीले को ख़त्म किया हो जो आप कर रहे हैं? अच्छा, अगर कुरैश आपको ख़त्म कर देते हैं, कुरैश आपके ऊपर हमला करते हैं, तो ये चेहरे मैं जितने देख रहा हूँ ये नए चेहरे हैं, आपके ख़ानदान के नहीं हैं, ये आपको छोड़ के तितर बितर हो जाएंगे। इतनी बात कहनी थी कि सहाबा को जोश है, वाह 90 साल के बुड्ढे, तुझे क्या पता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, और एक सहाबी ने बहुत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, जाओ जाके लात और उज़र की शर्मगाह को चाटो, और ऐसी बात बकवास नहीं करनी कि हम में से कोई एक भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ने वाला हुआ। तो ये नहीं कहना कि दूसरे ख़ानदानों के हैं, हम जान देने वाले हैं। बहुत सारी बातें चलती रहीं। तो ये उरवा वापस पहुँचा, कुरैश ने कहा बताओ क्या हुआ। कहा कि बात तो मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन ये इतनी बात मैं कहता हूँ, मैं उनकी, जैसे वो हमारे फरूख साहब कहते हैं, डाटा निकाला है मैं उनका सारा कुछ जांच पड़ताल कर चुका हूँ, उनको कंगाल चुका हूँ, और उनको जांच पड़ताल और सारा कुछ उनका निकाल चुका हूँ। मैं इतना आपको बताता हूँ कि मैंने जो वहाँ पर देखा है, कि जो मैं बड़े बड़े बादशाहों के पास गया हूँ, मैं आपको ये बताता हूँ कि मोहम्मद बादशाह नहीं है, ये अल्लाह के रसूल हैं। ये दुश्मन कह रहा है। अच्छा, इनके साथ हुआ क्या है? इनके साथ ये भी वापस आए, इनके साथ हुआ क्या है और इन्होंने जांचा पड़ताला क्या है? ये बार बार बात करते हुए, क्योंकि बड़ी उम्र के थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक पर हाथ लगा के बात करते थे, भाई मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, एक आदत होती चंद लोगों की। तो हज़रत वलीद इब्न मुगीरा ने शोबा रज़ी अल्लाह अन्हु, मुगीरा इब्न शोबा रज़ी अल्लाह अन्हु, मुगीरा इब्न शोबा रज़ी अल्लाह अन्हु साथ खड़े होते, वो यूं ही हाथ ऊपर करते तो वो हाथ के ऊपर यूं तलवार मारते, भाई हाथ नहीं लगाना, हाथ नीचे करके बात करनी। तो भाई ये क्या हुआ? कहा नहीं, हाथ नहीं लगाने देंगे, हाथ नहीं लगाने देंगे। अब ये वापस आया तो आके कहते हैं मैंने देखा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी थूक फेंकते हैं तो किसी न किसी इल्ला वक़ात आला यदि अहदिहिम, किसी एक के हाथ के ऊपर गिरती है और वो मल के अपने जिस्म के ऊपर मल लेते। वइदा तवज़ा कादु यक्ततलून अलैहि, जब वो वुज़ू करते हैं तो उनके जिस्म पे लगा हुआ पानी वो नीचे गिरने की वजह से यूं लगता है कि तलवारें निकल आएंगी और जंग हो जाएगी, एक कतरा पानी भी नीचे नहीं गिरने देते। ये सुन लो, जो पानी का कतरा मोहम्मद के जिस्म से लगा हुआ नीचे ना गिरने दें, क्या वो मोहम्मद का खून नीचे गिरने देंगे? यह कहा, सारे पहले ही होते थे कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाता है तो उन्हीं का होकर रहता है। एक और है, उन्होंने भी आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात की, और उससे पहले एक और है, उन्होंने भी बात की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक कबीले के मिजाज को बतलाते रहे, तफसील में नहीं जा रहे। दरमियान में सुहेल इब्न अमर है, इनके बेटे का नाम अबू जंदल है। इन्होंने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बातचीत करना चाहता हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सुहेल का माना होता है आसान, फरमाया कि मामलात चल रही हैं, अब मामला आसान हो जाएगा, ये नाम भी इसका मीठा है, फाल निकाली अच्छी ताबीर की। काजी नाम लिखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिखो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फरमाया रहमान रहीम को हम नहीं जानते, जो हमारा पहले का लिखा होता था बिस्मिल्लाह बिस्मिकल्लाह, बस इतना ही लिखेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जी लिखें। बात आपस में तय हुई,
तय जब होगी। हादा मा कदा मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये वो फैसला है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। कहा कि अगर हम ये मान लें तो फिर लड़ाई किस चीज़ की, यही तो चीज़ नहीं मान रहे मोहम्मद रसूलुल्लाह। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला आपको मानते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं मानते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह भी हूँ और मोहम्मद बिन अब्दुल्ला भी। आपको जो लिखना है आप वो लिख लो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया। जब तहरीर लिखी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को फरमाया कि आप मिटा दो। फरमाया, या रसूलल्लाह मुझसे नहीं होता कि मैं रसूलुल्लाह मिटाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, यही तो उनको सबसे बड़ी टेंशन थी। उम्मी कहते हैं माँ वाला, माँ माँ की तरफ नस्बत है, यानी जितना इल्म और जो कुछ माँ से सीखा जाता है किसी दरसगाह में सीखा नहीं जाता। उम्मी थे, उनको यही था कि ये अन्नबीयुल उम्मी, उम्मी नबी होकर इतना बड़ा इल्म, जैसे मैंने अर्ज़ किया बुखारी शरीफ की हदीस है कि अल्लाह जल्ला जलालहू ने 99% आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म दिया। उम्मी थे लोगों के एतबार से, लेकिन अल्लाह के एतबार से अल्लाह ने अपने उलूम के सारे चश्मे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने पर जारी फरमा दिए थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाया, ये है, इसको ये वाला लफ्ज़ है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से खुद से ही उसको मिटा दिया। अब मुआहदे देखें कितने ज़्यादा संगीन है। कहा कि इस साल उमरा नहीं करेंगे, वापस जाएंगे, ठीक है। आइंदा साल उमरा करेंगे और 3 दिन तक रहेंगे, फिर वापस चले जाएंगे, जी ठीक है। और तलवारों के अलावा हथियार नहीं लाएंगे, और तलवारें भी नियाम के अंदर होंगी, जी ठीक है। मक्का में जो मुसलमान मुकीम हैं ये मदीना नहीं जाएंगे, मदीना वाले अगर मक्का आना चाहेंगे तो आ जाएंगे, नए मुसलमान जो होंगे वो मदीना नहीं जाएंगे, और इनसे यहाँ से भागकर जो वहाँ जाएगा तो वो भी हमें वापस कर दिया जाएगा। और कबायल को ये इख्तियार होगा, वो जिससे के हलीफ और दोस्त बनना चाहें वो उसके बन जाए, और ये शर्तें इन्होंने की। इसके अलावा और भी शर्तें थी। अबू जंदल ये सुहेल इब्न अमर का बेटा है, मुसलमान है, उसके हाथ पे कड़ियाँ लगी हुई हैं और पाँव में बेड़ियाँ लगी हुई हैं। आकर अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह कहते हैं, मैं पहुँच गया, मैं कामयाब होगा, मुसलमानों तक पहुँच गया। सुहेल ने देखा ये तो मेरा बेटा है, मेरा बेटा है। कहा कि ये जो मुआहदा है इस मुआहदे के ऊपर अमल करना पड़ेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अभी मुआहदा लिखा जा रहा है, इसके ऊपर दस्तखत नहीं हुए, किसी ने तय नहीं किया। कहा नहीं, ये इसके ऊपर अमल करना पड़ेगा वरना मैं मुआहदा करने को तैयार नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ये करो, ये सिर्फ मेरे लिए छोड़ दो, ये सिर्फ मुआहदे से हटकर मेरे ऊपर एहसान करो, ये अबू जंदल मुझे दे दो, मेरी परवरिश में रहेगा, मेरे दो। कहा नहीं, सुलह ही नहीं होगी, इसको अभी ही वापस करना होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठीक है इसको आप वापस ले जाओ। वो चीखे उनके सामने, कहा मुसलमानों मैं मुसलमान हूँ, और फौरन से पहले अपनी कमर उठाई और कमर से कपड़ा उठाया, कहा यूं मुझे ये मारते हैं, ये मेरे जिस्म पे ज़ख्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बस ये जैसे मुआहदा कर रही हैं, अल्लाह तेरे लिए कोई बेहतरीन रास्ता फरमाएगा, आप अभी चले जाएं। अभी इनको वापस लेके चले गए। सुलह हुदैबिया जो ये हो चुकी, हजरत ये है कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बात हो चुकी हुई है, हम अब वापस जाएंगे और अगले साल जो आएंगे और उमरा करेंगे। असहाब सारे परेशान कि हुआ क्या है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु तैश में आए, और सारी ज़िंदगी उसके बाद उमर रज़ी अल्लाह अन्हु इस मौके के ऊपर नादिम भी होते थे और इस्तग़फ़ार भी करते थे कि इस मौके पर मैं ज़रा तैश में और आवाज़ मेरी ऊंची हो गई थी। अब अलसना अल हक या रसूल अल्लाह, हम हक पर नहीं हैं जी, हक में हैं, आप सच्चे रसूल नहीं हैं, सच्चे रसूल हैं। फिर कहा कि ये क्या है, ये हम इनको पर हम चढ़ाई करेंगे, हम लड़ेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसी के ऊपर ही इत्तेफाक करें, जो हुआ जो बेहतर हुआ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के पास गए, सारी बातें लौटाईं, सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु ने वही जवाब दिया जो पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह जवाब दे चुके थे रज़ी अल्लाह अन्हु। अब यह है कि सारे सबको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एहराम उतार दो, कुर्बानी कर लो और एहराम उतार दो। अब सारे हवास बाख्ता हो चुके हुए थे, हुआ क्या हमारे साथ। हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी, कहा कि ऐसी बात है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशवरा दिया कि आप खुद से अपनी कुर्बानी ज़बह फरमाएं और अपना एहराम उतारें, फिर ये खुद ही कर लेंगे। तो वो जो इंतज़ार थी असहाब को वो इस चीज़ की थी, हम बैठ जाएं ताकि हमें उमरा मिल जाए,
وہ اس پہلو سے نہیں تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے حکم عدولی کے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ پکا ہو چکا ہے اب ہم نے عمرے کے لیے نہیں جانا واپس جانا ہے, تو فوراً جو ہے انہوں نے اپنے کٹوائے. اور بعض اصحاب کے بارے میں آتے ہیں جن کی باری اور کٹر سیفٹی جو اس وقت کے لیے استعمال ہوتا تھا, جن کی باری نہیں آئی تھی وہ شرم کے مارے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کی وجہ سے اپنے بالوں کو نوچنا اور کھینچنا شروع کر دیا کہ ہم جو ہے اپنے سر کو کیوں نہیں منڈوایا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی وہیں پر تھے. انا فتحنا لك فتحا مبینا, کہ ہم نے آپ کو فتح مبین دی ہے. اور تین رکوع اترے ہیں, اور اس میں ایک معاہدہ یہ بھی تھا کہ 10 سال تک آپس میں لڑائی بھی نہیں کریں گے, ایک دوسرے کے حلیف ہوں کے اوپر بھی حملے نہیں کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے مدینہ المنورہ جو ہے وہ واپس تشریف فرما ہوئے. اب یہ ہے کہ مظلومین مکہ جو تھے ان کے لیے وہ بہت بڑے مصائب کھڑے ہو گئے. وہ کیسے, ان کے لیے ایک مدینہ المنورہ کا راستہ تھا وہ بھی ان کے لیے بند ہوا. ابھی چند ہی دن گزرے تھے, ابو بصیر رضی اللہ عنہ مدینہ المنورہ میں خوشی خوشی موج مستی میں پہنچ گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آ گیا مسلمان, جی معاہدہ تھا, کہتے بس میں آ گیا, میں مسلمان ہوں, میں نے ان کو پتہ نہیں چلنے دیا. تو دو بندے انہوں نے اپنے بھیج دیے معاہدے کے مطابق ان کو ہمیں واپس کریں. وہ ایک نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے, ایک ان کو دیکھے, فرمایا کہ ہم معاہدے کی پاسداری کرنے والے ہیں, اس کو ان دونوں کو کہا کہ لے کے چلے جاؤ. وہ پیٹھے, میں آیا ہوں کتنی محنت کر کے آیا ہوں, کہا ہم معاہدے کی پاسداری کرنے والے ہیں آپ ان کو لے جائیں. ایک منزل پہ پہنچے, کھانا کھا رہے تھے, یہ ساتھ میں بیٹھے تھے بڑے تیز ترار. جب کھانا کھانے لگے تو بات چیت شروع ہو گئی, کہا آپ لوگوں کی تلوار تو بڑی اچھی ہے, کھانا بھی بڑا بہترین ہے, بہت اچھے ہو. کہا ہم نے تلواروں باتوں میں نے اس کو لے لیا. ابھی باتیں چل رہی تھیں, ایک کی تلوار جس کی تھی اتنے زور سے تلوار کا وار مارا کہ اس کی کھوپڑی دوسری طرف جا کے گری, اور جو دوسرا مشرق تھا وہ بھاگتا ہوا نہ مکہ جا سکتا نہ کسی جگہ رک سکتا تھا, وہ مدینہ المنورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہی امان کے لیے آ گیا. کہ ابو بصیر نے تو یہ کر دیا, اور وہ وہیں پر بیٹھا ہوا. تھوڑی دیر کے بعد ابو بصیر بھی پہنچ گیا کہ میرا یار کدھر ہے جو مجھے لینے کے لیے آئے. وہ گھبرایا ہوا کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے. ابو بصیر تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اشارہ فرما دیا کہ بھی ہم وعدے کی یہ یہاں پر فرمایا, ویل امی مسعر حرب لو کان لہ احد, کہا کہ یہ آگ کو بھڑکانے والا ہے, اس کو کوئی سمجھانے والا ہوتا کہ بھی ایسا نہیں کرتے وہاں تو جنگ شروع ہو جائے گی. جب اس نے یہ جملہ سنا تو اس نے کہا کہ یہ مجھے چھوڑیں گے نہیں, واپس بھیج کے ہی چھوڑیں گے. اس نے خود ہی وہاں سے نکلا, وہاں مکہ جانے کی بجائے جا کر مدینہ المنورہ کے قریب صحراؤں میں اور جنگلوں میں رہنا شروع کر دیا. اب یہ ہے کہ ابو جندل کو پتہ چلا کہ ابو بصیر وہاں پہ ہے, انہوں نے بھی وہاں سے کھسک کے شروع کیا. انہوں کی جو کڑی نظر تھی وہ ختم ہو گئی, کیونکہ ہمارا معاہدہ ہو چکا. مشرک تھے, کافر تھے, جانی دشمن تھے, لیکن انہیں پتہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاہدہ کیا اس کے پکے ہیں, وہ معاہدے سے ہٹنے والے نہیں ہیں. انہوں نے ان کے اوپر جو کڑی نظر اور قید والی نظر تھی وہ رکھنا ہی چھوڑ دی. ابو جندل بھی پہنچے ابو بصیر کے پاس, دو ہو گئے. جنگلی خرگوش کھایا کرتے اور جنگلی جانور کھایا کرتے, شکار کرتے. رفتہ رفتہ لوگ بڑھتے گئے, 70 کے قریب وہاں پہ قبائل آباد ہو گئے, نہ مکہ کے نہ مدینہ کے, 70 کے قریب. اور امیر بھی بہت ہو گئے. امیر کیسے ہو گئے؟ کیونکہ مدینہ المنورہ اور مکہ المکرمہ اور ان کے معاہدے کے بیچ میں یہ تو نہیں تھے. ان کا کام مشرقین سے پنگا کرنا اور لڑائی کرنا, مال غنیمت میں سارا کچھ چھیننا, کیونکہ وہ معاہدے میں آتے ہی نہیں تھے, مدینہ میں تو وہ پہنچتے ہی نہیں تھے. ادھر سے مشرقین نے خط بھیجا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جو ہماری شرائط ہوئی تھی اس میں سے ایک شرائط ہم آپ کو معاف کرتے ہیں, ان قبائلیوں کو اپنے مدینے میں دوبارہ بلا لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے مدینہ المنورہ میں بلا لیا واپس, اور مدینہ المنورہ میں ان کو یوں ٹھکانہ ملا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ملی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلاطین کے نام خط بھی لکھے اس ہجری میں, اور اس میں بہت سارے 6 جو نام تھے بڑے بڑے, قیصر کو بھی لکھ رہا, قیصر کو بھی لکھ رہا, اور حبشہ کے نجاشی کو بھی لکھا,
اور مصر کے بھی لکھا، اس کی ایک لمبی تفصیل ہے، اس تفصیل میں میں ابھی نہیں جاؤں گا، اس کا مطالعہ خود سے بھی کر سکتے ہیں. ویسے اس تفصیل سے یہ چھ جو تھے ان کی تفصیل میں نے اتنی زیادہ یہاں پر دی ہوئی نہیں ہے، آپ خود بھی مطالعہ فرما سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا چھٹا سال چل رہا، اور چھٹے کے بعد کون سا آتا ہے؟ ساتواں. اب ساتویں پہ بات کرتے ہیں. ہجرت کا جو ساتواں سال ہے وہ یہ ہے کہ جو یہودی تھے وہ سارے کے سارے کہاں جا کے رہ چکے تھے؟ خیبر میں. خیبر میں بنو نذیر بھی وہاں تھے، بنو قریظہ بھی وہاں تھے، اور ان کی دوستانی تھی، دوستانہ تھا بنو غطفان کے ساتھ. بنو غطفان کا جنگجو اور کثرت جنگجو ہونے کی وجہ سے ان کا ایک مقام اور مرتبہ بھی تھا، بلکہ گنا جا رہا تھا کہ بنو غطفان کسی کے ساتھ ہو جائیں تو وہ ہمیشہ غالب ہی آتے ہیں. تو انہوں نے پھر سے وہاں یہودیت پھیلانا شروع کر دی. خیبر کے جتنے بھی 8 قلعے تھے ان میں، اور ان کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حملہ کرنے کے لیے بنو غطفان کو بھی ملایا، قریب کے جتنے تھے ان کو بھی ملایا. 20,000 کے قریب فوج کو تیار کیا کہ مدینہ کے اوپر حملہ کرتے، مدینہ المنورہ پہ حملہ کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غالباً آتا ہے کہ 1600 کے قریب دیوانے لے کر خیبر کی طرف ہی چل دیے، کہ خیبر کو چلتے ہیں اور وہاں جا کر ان سے بات چیت کرتے ہیں. ابھی وہ تیاریوں میں تھے کہ فجر کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے جو مین دروازہ تھا اس کے قریب پڑی، اور یہودی اپنے آلات زراعت کے نکال کے نکل ہی رہے تھے، دیکھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ چکے ہیں، چیخے اور چلائے اور بھاگے دائیں بائیں کہ یہ ہم تو تیاری کر رہے تھے کہ ان کے اوپر حملہ کرنا ہے، یہ تو خود ہمارے گھر ہی آ چکے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات چیت شروع کی، لیکن انہوں نے ماننے کی کوئی نہیں کی. 8 قلعے تھے، بڑی بڑی آبادیاں تھیں ان کی، اور بہت ہی مضبوط قلعے تھے. پہلے قلعے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حملہ فرمایا، اور قطیبہ کے نام سے ہے اس کا قلعے کا نام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح اس کو کر لیا، اور دوسرا قلعہ تھا وہ بہت ہی زیادہ مشکل تھا، اور ہر ایک قلعے میں 2-2, 3-3 ہزار اور مجموعی طور پر 20,000 فوج جو تھی وہ قلعوں میں موجود تھی، اور ان کے بڑے بڑے لوگ اور بڑے بڑے جو وہ تھے پہلوان تھے وہ اس میں موجود تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تیاری کی، اور یہ بیچ کے کچھ واقعات ہیں میں خود سے چھوڑ رہا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت عملی کے ساتھ ایسا کیا کہ اندر چند فوجی لے گئے اپنے، اور چند فوجیوں کو پیچھے چھوڑا کہ اگر یہودی یہ پیچھے سے حملہ کریں گے تو ہمارے لوگ ان کو بھی پیچھے سے روک لیں گے. یہ ایک حکمت عملی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سے ہی کر لی. ایک مقوس کے نام سے قلعہ آتا ہے، اس کو 3 دن لگ گئے فتح ہی نہیں ہو رہا تھا، 3 دن لگ گئے فتح ہی نہیں ہو رہا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دن جھنڈا اور تلوار دی ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو، حملہ ہوا، سارا دن لگے رہے تو کام نہیں بنا. دوسرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جھنڈا دیا اور تلوار دی، دوسرے دن بھی لگے رہے تو کچھ بھی نہیں ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأُعْطِيَنَّ الرَّايَةَ غَدًا رَجُلًا يَفْتَحُ اللَّهُ عَلَى يَدَيْهِ يُحِبُّ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، ایک ایسے آدمی کو کل تلوار دوں گا اس کے ہاتھ پہ غزوہ خیبر کا دروازہ ٹوٹے گا اور فتح بھی ملے گی، اس سے اللہ اور اللہ کے رسول بھی وہ محبت کرتے ہیں. اب اس پہ رشک ہے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بھی، دوسروں کو تھا کہ کون سا ایسا شخص ہے، کل انکشاف ہونے لگا ہے اللہ اور اللہ کے رسول ان سے محبت کرتے ہیں اور فتح بھی ملنی ہے. اب سارے انتظار میں ہیں، صبح صبح آئی، ہر ایک انتظار میں ہے کہ میرا نام آئے، اللہ کرے میرا نام آئے، اور جن کا نام لیا وہ وہاں موجود ہی نہیں تھے. فرمایا اینا علی، علی کہاں ہیں؟ فرمایا کہ ان کے آنکھوں میں تکلیف ہے، وہ نہیں ہے. فرمایا بلاؤ. حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلایا گیا، لوا مبارک آنکھوں پہ لگائی. علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس کے بعد زندگی بھر کبھی بھی، اس کے بعد زندگی بھر کبھی بھی آنکھوں کی کوئی اور بیماری بھی نہیں لگی، اتنی شفا یابی ملی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
तलवार दी और हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु आगे गए। उनका एक बहुत बड़ा पहलवान था मुराहब, और वो इतना बड़ा था कि 1000 के बराबर उसको समझा जाता था। और आया कद आलिमत खैबर अन्नी मुराहब शाक सिलाह बतल मुजर्रब, कहा कि खैबर मुझे जानता है कि मैं मुराहब हूँ, असलहा पहने वाला हूँ और तजर्बा कार लड़ाका हूँ। जवाब में अनल्लदी सम्मतनी उम्मी हैदरा कलैसी गाबातिन करीहिल मंदरा, मैं वो हूँ जिसकी माँ ने उसका नाम हैदर रखा है और मैं जंगली शेरों की तरह हैबतनाक भी हूँ और करीह मंजर भी हूँ। इतनी बात थी तो उसने मुराहब ने वार किया, हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने अपनी ढाल से उसको बचा लिया। अब बारी किसकी थी? हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने सर पे वार किया और गर्दन तक वार हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ले आए और उसको एक वार में ही ठंडा कर दिया। अच्छा, हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने जो एक एक किस्म के ये वार किए, हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु की जो ढाल थी वो इतनी इतनी मोटी थी, यानी 2-2, 3-3 इंच लोहा, और वो तलवारें जो म्यूज़ियम में रखी जाती हैं, वो जो पड़ी हुई हैं, आजकल का हम थोड़ी देर के लिए वैसे देखने के लिए भी उसको नहीं उठा सकते, हमारे दो बंदे भी नहीं उठा सकते, जो वो दो दो यूं भी तलवारें चलाया करते थे, दो दो तलवारें भी उठा के चलाया करते थे, कई कई किलो की, और मनु के हिसाब से उनके वज़न जो होता था, यानी 20 किलो 30 किलो तो कुछ भी नहीं था उनके लिए। और बड़ी बड़ी ढाल को हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु कहता है, जैसे हम लकड़ी या पेपर या गत्ते को एक पाँव रख के दूसरा गत्ता हम चीर लेते हैं, पेपर को यूं करके, टिश्यू को यूं करके चीर लेते हैं, इतनी बड़ी 2-2, 3-3 इंच के लोहे को यूं पकड़ के चीर लिया करते। अल्लाह ने इतनी ताकत दी थी, शेर खुदा। और ग़ज़वे उहद में भी यही हुआ, ग़ज़वे बदर में भी यही हुआ, ग़ज़वे खंदक में भी यही हुआ, और ग़ज़वे खैबर में भी यही हुआ कि एक एक वार पर जो खड़े हुए हैं, जिन्होंने इस्लाम को सरबुलंद किया है, वो अली रज़ी अल्लाहु अन्हु हैं, कि कैसे दिलेराना तौर पर अल्लाह जल्ला जलालहु ने इनको नवाज रखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब 2-3 किलों के ऊपर हवा बोला और उनके ऊपर हमला किया, बाकी सारे किले यहूदियों ने दे दिए, कहा हम लड़ने को तैयार नहीं हैं, आप ही मालिक हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप यहाँ से निकल जाओ, जला वतन हो जाओ, हाथ जोड़ लिए कि हम लड़ेंगे भी नहीं कभी आपके साथ, हमें यहाँ रहने दो। अब मुआहदा इस चीज़ के हुआ कि इनकी जितनी भी आमदन होगी, जितनी भी खेत होंगी, ज़रात बहुत ज़्यादा थी, खेत बहुत ज़्यादा थे, 50% के ऊपर सुलह हो गई। रहेंगे किस बुनियाद पर? मालिक होंगे मुसलमान, मुजारे की हैसियत से, नौकर की हैसियत से यहूदी यहाँ पर ज़रात करेंगे, 50% 50% उनको मिलेगा, 50% इनको मिलेगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन रवा खैबर जाया करते थे, जो ही उनकी फसल होती आधा उनको देते आधा ले आते। इस पर बड़े ही वो मुताज्जुब होते कि ये अजीब लोग हैं, अपने दुश्मन को भी पूरा पूरा देते। हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा का भी यहीं पर निकाह हुआ। अच्छा, एक मुआहदा हुआ था, एक और वाक़या भी है, वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद दिन वहाँ यहूदियों के पास रहे। जब यहूदियों के पास रहे कि यहूदियों के सरदार की मुश्किल यहूदी की बीवी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की कि आप हमारे सरदार हैं, आप जो भी हैं जैसे भी हैं, अब तो हमारी दावत को कबूल कर लें। उस लईना ने गोश्त में जहर भर दिया था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने के लिए अभी बैठे ही थे, जिब्रील अमीन ने आकर बताया कि आपको गोश्त नहीं खाना, ये यहूदी है। कुरान अजीज़ ने वलन तरदान कल यहूद वलन नसारा, ये यहूदी और ईसाई कभी किसी सूरत में भी आपके दोस्त नहीं बन सकते, किसी सूरत में भी। इन्होंने जब कुरान का अटल फैसला हो चुका है तो उनसे उम्मीद क्यों लगानी? और मक्कतुल मुकर्रमा मदीनतुल मुनव्वरा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोकने के लिए अब ये जितना भी प्रोपेगंडा चल रहा है 2 हिजरी के बाद, ये इसके पीछे सारे हाथ किसके हैं? यहूदियों के हैं। मक्का वालों को जो जितनी स्पोर्ट्स मिल रही है, स्पोर्ट मिल रही है, और मक्का वालों को जितनी ज़्यादा मदद और हेल्प मिल रही है, वो कौन है? यहूदी हैं। इसी तरह
خیبر کے کچھ احکامات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاری فرمائے، اور اس میں یہ ہے کہ پنجہ دار پرندوں کا گوشت کھانا، گوشت کو حرام فرمایا، تمام درندہ جانوروں کو گدھے کا گوشت جو تھا اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اور چاندی اور سونا کی ایک ساتھ جو خرید و فروخت ہے وہ بھی منع فرمائی، اور عورتوں سے متع کرنا، وقتی طور پر نکاح کر کے اور متعینہ طور پر طلاق دینا، اس کو متع کہتے ہیں، وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. اور اس کے بعد ایک، کیونکہ جو معاہدہ ہوا تھا کون سا ہوا تھا، صلح حدیبیہ میں، کہ اگلے سال آئیں گے اور 3 دن عمرہ کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی چلو، 2000 کے قریب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ساتھ ہوئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی اسلحہ بھی لے کر جانا ہے، اسلحہ بھی لے کر جانا ہے. فرمایا یا رسول اللہ کہ اسلحہ لے کر جانا ہے؟ جی لے کر جانا ہے. ان کا کوئی پتہ نہیں کہ وہ لڑ پڑیں، وہ بدعہد لوگ ہیں، بدعہد لوگ ہیں، دور اندیش تھے، دور اندیش تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب جب پہنچے تو ان کو پتہ چلا یہ تو اسلحہ لے کر آ رہے ہیں، اور پھر جنگ کے لیے تیار ہو گئے. اب اس کی جو ایک مکمل تصویر کشی ہے وہ فتح مکہ میں ہوگی 8ویں سال، یہ 7ویں سال چل رہا ہے، لیکن 7ویں سال میں بھی تقریباً 2000 کے قریب اصحاب کے ساتھ جب پہنچ رہی ہیں، جب نکل رہے ہیں، کس حالت میں نکل رہے ہیں، ایک سال پہلے کتنی بے بسی کے ساتھ آ رہی ہیں. اب یہ ہے کہ قریش کے اور مکہ والے سارے دیکھ رہے ہیں کہ ان سے تو طواف ہونا ہی نہیں ہے، ان کو مدینہ المنورہ کی بھوک اور غربت اور افلاس نے ویسے ہی نڈھال کر رکھا ہوا ہے، ان سے ہونا ہی نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک خبر بھی پہنچ گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا؟ استباء کرنی ہے، اپنے دائیں کندھے کو ان کو دکھانا ہے کہ ہم طاقتور ہیں، نیچے سے احرام یوں باندھنا ہے، پہلی دفعہ احرام یہ ہم جو باندھتے ہیں یہ اس وجہ سے باندھتے ہیں کہ ان کو پہلوانی دکھانی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 چکر پہلے، کتنی حکمت کی بنیاد پہ، اصحاب کے اوپر بھی شفقت کی اور دشمن کو بھی جو ہے مکمل جنگی چال کے مطابق اس کو راضی کیا. 3 چکر فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ تھا کہ اصحاب بھوکے بھی ہیں، نڈھال بھی ہیں، طاقتیں وہ نہیں رہیں، اور دشمن کو جو ہے وہ بھی ٹکر دینی ہے. فرمایا کہ 3 چکر میں پہلے اپنے کندھوں کو ذرا ہلا کے چلنا ہے، ذرا اکڑ دکھانی ہے. اور مکہ کے سارے لوگ چھتوں پہ چڑھ کے دیکھ رہے تھے کہ کیا لوگ ہیں اور کس عاشقانہ انداز میں یہ طواف کرتے جا رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کیا، اس طواف 3 دن کیا. 3 دن کے بعد جب واپس آنے لگے، 3 دن کے بعد جب واپس آنے لگے، ایک چھوٹا سا واقعہ ہوا. اللہ، وہ واقعہ کیا ہوا؟ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا پیار تھا اور کتنا زیادہ دکھی تھے. چھوٹی بچی چند سال کی، بھاگتی بھاگتی، امامہ اس کا نام، چچا مجھے اٹھا لیں، چچا مجھے اٹھا لیں. جب دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر فوراً ہی لپٹ گئی، چچا مجھے اٹھا لیں. چچا کہنے کا یہ بھی تھا کہ حضرت حمزہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبیبہ کا دودھ پیا تھا، اور یہ رضائی بھائی بھی اس طرح سے بنتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا یہ تو امامہ ہے، اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی یاد آ گئی، سینے سے لگا دی، سینے سے لگا لیا. اب یہ تھا کہ مسئلہ یہاں پر یہ تھا کہ بچی کو لے کر جانا ہے، بچی کی پرورش کرنی ہے. اب یہ ہے کہ جب وہ آ رہی تھی تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پہلے اٹھائی، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ میں نے پہلے اٹھائی ہے، اس کی پرورش میں کروں گا. زید بن حارثہ نے کہا کہ وہ میرے دینی بھائی ہیں یا میرے قریبی ہیں، میں ان کی پرورش کروں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی ماں کی جگہ خالہ بہت اچھی پرورش کرتی ہیں، جعفر رضی اللہ عنہ کو یہ بچی دے دیتے ہیں تاکہ ان کی پرورش میں یہ رہے. اسی 7ویں سال میں حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ کا بھی نکاح ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ہجرت کے جو سلسلے ہیں اس میں ہم 7 ہجری تک ہمارا جو گفتگو ہے یہ سرسری طور پر، تھوڑی تھوڑی طور پر پہنچ چکی ہے. یعنی یہ ہے کہ مدینۃ المنورہ، مکہ المکرمہ اور مدینۃ المنورہ کے یہ سلسلے ہیں، اس میں اللہ جل جلالہ نے ایک ایسی چاشنی رکھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں. یعنی آپ ابھی تصور میں یوں ہی ایک جیسے بندہ گاڑی میں بیٹھا ہوتا ہے اور سامنے جو ہے وہ سفر چل رہا ہوتا ہے،
और बंदा ख़ुद सैर कर रहा होता है कि मुझे यहाँ से जाना है और यहाँ से जाना है यहाँ से जाना है, और हम मुताला कर रहे होते हैं भी वही जस्तजू होती है कि अब जो है हमारा सफ़र थोड़ा सा रह चुका है, हमने वो वहाँ से आते आते मदीनतुल मुनव्वरा में आए, मदीना से जाते हुए ऊपर बदर चले गए, बदर से वापस आते हुए ओहद में आए, ओहद से अभी सुकून से बैठे ही थे तो फिर ये है कि गज़वतुल हमरा में चले गए, हमरा से अभी आए ही थे गज़वा बनु मुस्तलिक में चले गए, बनु मुस्तलिक से आए थे तो बनु नज़ीर के पास, बनु नज़ीर से अभी फारिग हुए ही थे कि गज़वा खंदक आ गया, गज़वा खंदक से अभी वापस आए थे तो बनु कुरैज़ा के पास चले गए, बनु कुरैज़ा से यह है कि सुलह हुदैबिया का है, सुलह हुदैबिया से वापस है तो खैबर चले गए, खैबर से अभी वापस आए ही थे तो फिर दोबारा जो है दूसरे उम्रे के लिए चले गए। ये एक तसलसल है सैर का, और कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ फ़तह मक्का से शुरू करेंगे। अल्लाह जल्ला जलालहू ने सीरत दो काम ऐसे हैं जिनमें अल्लाह ने मौजज़ाना तौर पर बरकत रखी, दो काम ऐसे हैं जिनमें अल्लाह जल्ला जलालहू ने मौजज़ाना तौर पर बरकत रखी। एक तो ये है कि ये जो सबक के इसके मुताला होता है अल्लाह ही तौफीक देते हैं, तीसरे साल से पढ़ा रहे हैं इसके बावजूद भी चार पाँच घंटे मुताला ना करें तो बैठने को दिल नहीं करता और ना ही बंदा बात कर सकता है, अल्लाह की तौफीक से होता है। तो जहन में ये पिछले चार दिनों से मैं खुद हैरान हूँ, मेरे जहन में डेढ़ से दो घंटे की गुफ्तगु होती है और अल्लाह जल्ला जलालहू एक घंटे में ही सारी गुफ्तगु, ये नहीं है कोई चीज़ स्किप हो जाती हो या भूल जाती हो, वैसे गुफ्तगु करें तो चल चीज़ें रहती हैं तो साथ साथ वो चीज़ें चल भी रही होती हैं। ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत है उसी का ही मौजज़ा समझ लें, वक़्त में बरकत और बात में बरकत। दो काम मैं बतला रहा था, दो काम ऐसे हैं जिसमें बराए रास्त बरकत जो हैं वो मौजज़ाना तौर पर बरकत है, एक कुरान अज़ीज़ है और दूसरा सीरत नबवी है। अच्छा, अगली बात भी मैं करने लगा हूँ, अल्लाह तौफीक दे, अल्लाह तौफीक दे, कुरान अज़ीज़ पे काम भी बहुत हुआ और उसकी बरकात भी हर एक ने ली और देखी और बहारें भी देखी, मदारिस भी हुए जंगल में, एक कारी साहब आपके ये दारुल कुरान देख लें, एक कारी साहब और एक शागिर्द से जो हमारी आंखों के सामने कितने हज़ारों लोग जो है वो फारिग हुए हैं वो एक कारी साहब और एक उस्ताद के ज़रिए से ही शुरू हुआ। और अपना ये जामिया इस्लामी इमदादिया देख लें तो इसमें क्या है कि रेंट के मकान पे शुरू हुआ हज़ारों फजला, कुरान की मेहनत जहाँ कहीं हुई है वो जंगल में मंगल बनाए, ऐसे ही सीरत के ऊपर मेहनत जिसने जहाँ जहाँ की है उनने बरकत तो देखी है, लेकिन जिस तरह तसलसल के साथ कुरान अज़ीज़ के पढ़ने पढ़ाने की तफसीरी पहलू पर एक अपना मौक़िफ़ है, तफसीरी समझे समझाने के हवाले से एक सुलगता हुआ मौजू भी है और यह है कि दुख वाला मौजू भी है, अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाह वलिल्लाह अलहम्द हमने बहुत किए लेकिन फ़ाहम कुरान के मुताबिक और कुरान मजीद को समझना उसका पैगाम लेना जो है वो एक और अलहदा मौजू है, लेकिन यह है कि सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरह के हलके, आप वसल्लम की सीरत पे कोर्स, आप वसल्लम की सीरत पे PhD, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की दरसगाहों में होना, ये अल्लाह से हम मांग लें कि अल्लाह जल्ला जलालहू इन कामों के लिए हमें इस्तेमाल फरमा लें। कभी इस चीज़ पे हमने आना नहीं है, मेरी बड़ी उम्र हो चुकी है तो पता नहीं मैं पढ़ लूँगा या नहीं, कर लूँगा या नहीं, मैं कॉलेज यूनिवर्सिटी का हूँ, मैं स्कूल का पढ़ा हुआ हूँ, मैं ऐसे हूँ, मेरी दस्तरत में नहीं है, ऐसी चीज़ को सोचना ही नहीं है। जुनेद जमशेद रहमतुल्लाह अलैह यहाँ किसी मस्जिद में आए थे, बल्कि किसी मदरसे में आए थे और आकर कहने लगे भाई काम करो दीन का वरना अल्लाह हमारे जैसे कंजरों को हिदायत दे के दीन का काम ले लेंगे। वो एक चिप ही तो है, अल्लाह ने यूं फेरनी है तो सलाहियत हो जानी है, वो अल्लाह से मांग लें, हैं तकवा भी मिल जाना है, सलाहियत भी मिल जानी है, हिम्मत भी मिल जाना है, वलवला भी मिल जाना है। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि सीरत पढ़ रही है तो अल्लाह से मांगे कि अल्लाह इस प्लेटफॉर्म पे सीरत का काम हमसे ले ले, किसी भी दर्जे का ले ले।